हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कंप्यूटर में प्रोसेसर और हार्ड डिस्क लगाना। तो प्रोसेसर लगाने के लिए अपन ने प्रोसेसर का ये लॉक खोला, प्रोसेसर लगाते हैं। अब अपन ये लगा रहा हूँ मैं प्रोसेसर और ये लगा दिया। अब ये मैंने वापस लॉक कर दिया। अब बारी है पेस्ट लगाने की, तो पेस्ट लगाते हैं दोस्तों। अब अपन ये मैंने पेस्ट निकाला पेचकस से लगाऊंगा, तो ये पेस्ट लगा रहा हूँ। पेस्ट लगा दिया। अब लगाते हैं इसको फैन। तो ये फैन है अपना, ये फैन लगाते हैं। कूलिंग पेस्ट लगा ही दिया है अपन ने। और जब तक ये मैं फैन कस रहा हूँ दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी जनरल नॉलेज है दोस्तों ये, जो कि आपको घर पे ही कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ऐसी वीडियो मैं बनाता रहता हूँ कि आपको कुछ सीखने के लिए मिले, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना दोस्तों। ये फैन का सा हो चुका है प्रॉपर अपना। इसका लगाते हैं कनेक्शन। अपन ये कनेक्शन लगा दिए दोस्तों। अब लगाएंगे अपन हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क को इसकी सबसे पहले कैडी टाइप की है ये, इसमें कस देते हैं अपन। तो हार्ड डिस्क लगा दे रहे दोस्तों अपन सबसे पहले। तो ये हार्ड डिस्क कस रहा हूँ मैं दोस्तों। जब तक वीडियो को लाइक कमेंट करिए। आप कोई भी आपको और दूसरे बारे में वीडियो बनवानी हो तो आप वो भी कमेंट में लिख सकते हैं। ये अपनी हार्ड डिस्क भी कसी हो चुकी है दोस्तों, और देखिए ये अब हिल नहीं रही है। तो लगाते हैं हार्ड डिस्क के लिए भी अब अपन। तो ये हार्ड डिस्क को कुछ नहीं होता, ये HP के मॉडल में सिर्फ ऐसे ही रखना होता। और काफ़ी छोटा वो है PC, इसलिए दिक्कत आ रही है थोड़े कनेक्टर लगाने में। बाकी का CPU देखने में बड़ा प्यारा है और काफ़ी अच्छा है। i5 है दोस्तों, ये i5 4th जनरेशन है। इसमें 500 GB हार्ड डिस्क लगाई है मैंने। देखिए काफ़ी छोटी जगह दी गई है CPU में, इसलिए लगाने में काफ़ी दिक्कत आ रही है। आखिरकार दोस्तों लग गए कनेक्टर। और अब लगाते हैं अपन इसका DVD राइडर। तो DVD राइडर का ये लगा रहता है सिर्फ इसमें। काफ़ी छोटा PC है, बहुत ही स्टाइलिश टाइप से बनाया है। ये लग गया DVD राइडर, ना कोई नेट लगाना पड़ता है ना कुछ भी लगाना पड़ता है। लैपटॉप जैसा DVD राइडर होता। ये लगा दिया अपन ने ढक्कन। ढक्कन लग गया दोस्तों। ये नट कस दे रहा है अपन पीछे का, जो हो चुका है खड़ा। वीडियो को लाइक